कितनी खूबसूरत लगती है स्नो, ब्यूटीफुल। अल्लाह ताला खैर रखे। लगती तो बहुत खूबसूरत है। थोड़ी देर के लिए लाइट गई थी तो ज़रा मुश्किल लगा, लेकिन शुक्र है हमारे घर गैस है और गैस ही हीट भी, तो कोई मसला नहीं हुआ। तो थोड़ी देर में लाइट आ गई, अल्हम्दुलिल्लाह। पीछे से स्काई कितना अच्छा लग रहा है। स्नो के वेट की वजह से ब्रांचेस बेंड हो रही हैं। अल्लाह करे अब ये ठीक रहे सब कुछ, ट्री ना गिरे। अल्लाह ताला सबको सेफ रखे। अभी एक कौवा आया था और वो अपने टेबल पे थोड़ा सा डिग करके देख रहा था कि कोई खाना है, तो ये अब उसको खाना डालने जा रहे हैं। लोग तो बाहर निकले हुए हैं, खूब खेल रहे हैं। मैंने नहीं निकलने दिया बच्चों को।